गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज का सब्जेक्ट है इंग्लिश ग्रामर। इंग्लिश ग्रामर में हमारा टॉपिक है साउंड्स ऑफ एनिमल, यानी एनिमल्स कौन कौन सी आवाज़ें करते हैं। आइए देखिए, फर्स्ट है डॉग। डॉग का साउंड होता है बार्क्स, यानी वो क्या करता है, भौंकता है। सेकंड है कैमल। इसका साउंड है ग्रंट्स। इट मीन्स वो क्या करता है, कराहता है। थर्ड है काऊ। काऊ का साउंड है मू, यानी रंभाना। फोर्थ है एलिफेंट। एलिफेंट का साउंड है ट्रम्पेट। ट्रम्पेट्स, इट मीन्स वो क्या करता है, अपनी सूंड से तुरही करता है। फिफ्थ है लॉयन। लॉयन का साउंड है रॉड्स, यानी वो क्या करता है, गर्जन करता है। सिक्स है बर्ड। बर्ड करती है चिप्स, यानी वो क्या करती है, चहचहाती है। सेवेंथ है ईगल। ईगल का साउंड है स्क्रीम्स, यानी वो क्या करता है, चीक करता है। तो आइए एक बार और इसको ओरल कर लेते हैं। डॉग क्या करता है, बार्क्स करता है, यानी वो भौंकता है। कैमल क्या करता है, ग्रंट्स करता है, यानी वो क्या करता है, कराहता है। काऊ क्या करती है, मूस करती है। एलिफेंट करता है, एलिफेंट के साउंड है ट्रम्पेट। लॉयन क्या करता है, रॉड्स करता है, यानी वो गर्जन करता है। बर्ड का साउंड है चिप्स, यानी वह क्या करती है, चहचहाती है। ईगल का साउंड है स्क्रीम्स, यानी वो क्या करता है, चीखता है। थैंक यू स्टूडेंट्स।